आप सीतोपलादी पाउडर ला के रखो। सीतोपलादी हम सीतोपलादी ही देते हैं। सबसे बढ़िया सीतोपलादी डाबर का हनी, भी होता है और हाँ, झंडू का भी। हाँ और हमारे यहाँ हमेशा रहता है हनी में मिला के। मैं देखो मैं कसम से बोलूं मैं वही देती हूँ। आपको वो दोनों तो कंपनी बता दी वो मैंने। तो आपके रिएक्शन से पता चल गया कि आप वही देते क्योंकि कंपनी बताती झंडू हाँ। का मिलता है और डाबर का हाँ, मिलता है मेरे अब घर आपको पे वैद्यमान हमेशा। का भी मिला करेगा, भेज ओरिजिनल दीजिए, देंगे आपको। प्लीज और भेजिएगा वो जो मुझे। चीज है ना जी, उसको हनी में मिला के दो। हनी में ही मिला के देती हूँ। बुखार भी बुखार खत्म, खांसी जुकाम हर सब। चीज। कोरोना जब आया था ना जी, 3 बार हमने दिन में भर भर देती के हूँ बांटा मैं। था लोगों को। इससे बस बेटर ये चीज ही नहीं हाँ, है। इसका सेवन करो।